हेलो गाइस, आज मैं आपके लिए लाया हूँ फर्स्ट अनबॉक्सिंग और कीबोर्ड्स। चलिए स्टार्ट करते हैं। Fucking with me, call up on that Uzi and show up and let me shot toss. एक रिव्यू, कीबोर्ड रिव्यू वायरलेस है। ये मिड रेंज में इसकी मैं एमआरपी बता देता हूँ। ये है 1100 के समथिंग में और ये कंफर्टेबल है। अगर जो आप लैपटॉप पे काम करते हैं और एक आप बड़ा सा कीबोर्ड लेते हैं वो आपको ट्रैवलिंग में भी थोड़ा प्रॉब्लम करता है। ये मुझे 2 दिन पहले रिसीव हुआ है। चलो मैं खुल के दिखाता हूँ। तो बॉक्स से लग रहा होगा कि काफ़ी बड़ा है, लेकिन देखते हैं। चलो ओ बॉक्स के अंदर इस बॉक्स को साइड में रखते हैं। डिब्बा देखने से लग रहा था कितना बड़ा होगा, बट ये काफ़ी स्मॉल साइज़ है। पेट्रोनिक्स नाम है इसके कंपनी का। की टू कॉम्बो बाहर से लिखा है, डिब्बे के बाहर से लिखा है की टू कॉम्बो। और इसका स्पेसिफिकेशन इसमें दिखाता हूँ। इसमें लिखा है डाटा ट्रांसमिशन 1 Mbps फ्रीक्वेंसी 2405 और रेवोल्यूशंस 1500 DPI। सर इसका स्पेसिफिकेशन ये लिखा है। और ठीक है, इसको मैं खोल के दिखाता है अंदर कैसे खुलेगा। मेरे पास चाकू भी नहीं है कटिंग के लिए, ना नाइफ है ना कैंची। मैं नाखून को मैं चाकू को इस तरह यूज़ करता हूँ और दिखाता हूँ। वाह, डिब्बा तो बेकार है, बाद में बताएंगे इसका स्पेसिफिकेशन। ठीक है, साइड करते हैं उसको और चलते हैं अपने कीबोर्ड की ओर। कीबोर्ड इतना हल्का है, लाइट वेट है और रेड और ब्लैक के कॉम्बिनेशन में है। स्मॉल साइज आप देख सकते हैं, मेरे एक हाथ के बराबर है लगभग इसमें। और उसके साथ एक माउस दिया गया है। माउस दिया गया है, देख सकते हैं। माउस कॉम्बो पैक है, ये दोनों कॉम्बो पैक है। वायरलेस है, कोई कहीं से वायर नहीं है, इसका वायरलेस है। ठीक, वायरलेस है। कॉम्बो पैक रेड और ब्लैक में काफ़ी कंफर्टेबल, सॉफ्ट की लग रही हैं देखने में। ईज़िली से दब रही हैं और दबाने के बाद दोबारा से अपनी पोजीशन में, जगह में प्रॉपर आ रही हैं। और मुझे लगता है इसमें काम करने में ईज़िली आसानी महसूस होगी। इसमें नम लॉक्स, शिफ्ट कंट्रोल फंक्शंस, आपको कैप लॉक्स का यहाँ देखा, बैटरीज़ का दे रखा है। चलो देखते हैं बैटरीज़ कहाँ पड़ती है। ओह, खोल के देखते हैं। यहाँ पर इसके लगता है बैटरीज़ होती है, ये बैटरीज से चलती है। और ये खोल के देखते हैं। और ये है इसका माउस। इसके पीछे में इसका अडेप्टर दे रखा है, स्मॉल साइज। इसी में मिलता है फिक्स। ये हम इसको लैपटॉप में कनेक्ट करके दिखाएंगे। और इसमें भी हमें लगता है इसमें 2 बैटरीज पड़ेंगी, एक कीबोर्ड में और एक माउस के अंदर 2 बैटरीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। दुकान से मैं 2 बैटरीज़ परचेस करके ले आया हूँ। ये आपकी नॉर्मल जो घड़ी में सेल लगता है वही सेल है। मैं इसमें पैनासोनिक का सेल यूज़ कर रहा हूँ। मैं आपके सामने इसमें डालता है, बड़ा सा ईज़िली से चला जाता है, कोई डिफ़िकल्टी नहीं आती है। और मैं इसमें इसका बटन भी मैं लगा देता है, ढक्कन। ठीक, ये हो गया रेडी हमारा। और इसको साइड से रखता है
और इसमें भी बैटरी को फिट कर देता है और ये भी हमारा रेडी हो गया है। ठीक है, थोड़ा सा मैं इसके डिब्बे का रिव्यू दिखाता है और स्पेसिफिकेशन। ठीक, ये है डिब्बे का रिव्यू। इसका पूरा नाम है की 2 कॉम्बो, जो वायरलेस है, 2.4 वायरलेस है और इंटेलिजेंट्स है। ये इसका रिव्यू, पीछे का स्पेसिफिकेशन यहाँ से दिखता है। प्रोडक्ट स्पेसिफिकेशन, डाटा ट्रांसमिशन, फ्रीक्वेंसी, रेवोल्यूशंस, रेट ऑफ रिटर्न, चैनल्स, इंजन, डिस्टेंस, वोल्टेज, सब इसमें यहाँ पर देखा है। और ये इसका थोड़ा सा बारे में बताया गया है, ब्रांड कौन सा है, मॉडल कौन सा है, कलर कौन सा है, वायरलेस कौन सा है और मैन्युफैक्चरिंग कब हुआ है। 2021 में मैन्युफैक्चरिंग हुआ है। इसके MRP रेट 1500 के समथिंग है, बट मुझे फ्लिपकार्ट से 1100 के समथिंग में पड़ा है। और नेक्स्ट कैसा लगा ये कॉम्बो पैक, मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। और मैं इसके बाद एक और अनबॉक्सिंग लेके आने वाला हूँ और इसका मैं रिव्यू देगा कि किस प्रकार ये अच्छा चल रहा है, कि किस प्रकार इसमें प्रॉब्लम्स आ रही हैं। ठीक है, वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।